था। तो बढ़िया हुआ था। किस टॉपिक पे था आपका टाइपिंग का? नॉर्मल था। नॉर्मल था सारी चीज़ें। तो जो समय मिला था वो सही मिला था एकदम? कैजुअलिटी क्या किस तरीके का आ रहा था? नॉर्मल था, इजी था। अच्छा, कुछ रीजन? सिंपल इंग्लिश। सिंपल इंग्लिश में और कोई टॉपिक वगैरह कुछ? कितने टॉपिक से थे आपको? टॉपिक सभी का अलग अलग था कि एक ही जैसा? सभी का एक जैसा। आपका भैया कैसा रहा? भैया बहुत अच्छा है। आप भी सिलेक्टेड है रेलवे में क्या? ना सिलेक्टेड कमेंट कर। अच्छा, और भी कोई क्वेश्चन वगैरह कुछ नहीं? टाइपिंग के लेके बच्चों बता रहे हैं सेंटर में ऐसी बहुत लोग दिक्कत हुआ, जैसे हमारे में कोई दिक्कत नहीं दिक्कत हुई थी। दिक्कत कीबोर्ड वगैरह ये माउस वगैरह बैक स्पेस वाला बहुत टाइट था। बैक स्पेस वाला सारी। तो उसमें टाइमिंग जा रहा होगा कि उसमें टाइमिंग लिमिटेड मिल रहा ना सर? नहीं अनलिमिटेड है, टाइमिंग अनलिमिटेड है, बट साउंड वेव पे ऐसे कुछ पैसेज था, साउंड वेव से रिलेटेड था, सोनार से। हाँ, उससे रिलेटेड था, बट हो गया था 2000 वर्ड पूरे टाइप करने थे। हाँ, यही तो था। तो पूरा कर गए थे, टाइम 12.5 मिनट के आसपास। 12.5 मिनट का टाइम हाँ, हो गया था। ओवरऑल बढ़िया था। 99 प्लस तो एक्यूरेसी रही है। 99। तो मतलब क्या चांसेस है होने के? अभी तो रिजल्ट अभी तो नहीं, बाद में आएगा। वो तो बढ़िया भैया, बस कंप्यूटर में फेल पास का तो अंदाजा लग जाता होगा कि कंप्यूटर में से फेल हो पास हो। हाँ, कंप्यूटर में अगर ये बताएं तो ये जो टाइपिंग अभी हम देखे पीछे, तो कुछ लड़के थे 650 या 700 के आसपास, तकरीबन 30% लड़के 650 ही नहीं पहुंच पाए हैं। 650 ही नहीं पहुंच पाए। हमारे बगल के बहुत सारे बच्चे बाहर हो जाएंगे। बहुत हमारे पीछे जितने लड़के हम लगभग देखे हैं, कोई 750, कोई 900, कोई 1200-1300 के आसपास, सच बता इतने ही गए थे। मैम कैसा हुआ टाइपिंग का आपका? एकदम बेकार। किस तरीके का आया? कौन सा पैसेज आया था आपका? आपका पेपर था तो कैसा आया था पैसेज अच्छा आया था। अच्छा, कीबोर्ड बहुत हार्ड। कीबोर्ड सही चल रहा था कि दिक्कत? कीबोर्ड बहुत प्रॉब्लम कर रहा था। इसमें बहुत सारे बच्चे बाहर हो जाएंगे यहाँ पे जो सेंटर में एकदम लड़ाई भी हो गई थी और कीबोर्ड भी नहीं मतलब चेंज भी नहीं कर रहे थे। मतलब इतना हार्ड बोल रहे थे कि कीबोर्ड ऐसे ही रहेगा। तो इस बार पे इस पे वर्किंग करना चाहिए एसएससी को, बच्चे तैयार करके आ रहे हैं। बहुत हार्ड था। मतलब जब ऐसे दबाओ तब दबता। सॉफ्ट नहीं कीबोर्ड था, लोकल वाले कीबोर्ड होंगे। हाँ, बिल्कुल बेकार। नहीं 200 वाले नहीं थे, ठीक था, एसर का था। अच्छा, एसर का ही था। काम प्रॉपर नहीं बराबर करो। हाँ, मतलब वो प्रॉपर काम मैंने हार्ड टाइप का था। बट तो किस टॉपिक पे आपका था? टॉपिक नहीं याद है। टाइपिंग तो सही था, बट ये था कीबोर्ड का बहुत ज़्यादा इशू। कीबोर्ड का बहुत इशू आ रहा था बहुत ज़्यादा, बहुत, क्योंकि उसमें डस्टिंग वगैरह यूज़ तो होते नहीं है वो नॉर्मली, ठीक है, तो उसमें डस्ट वगैरह बहुत जमी हुई थी, जिस वजह से की प्रेस हो ही नहीं, अच्छी से नहीं रही पाई होगी। बिल्कुल नहीं। आप अगर आप नॉर्मली भी ठीक ठाक भी अगर जैसे आप अपना घर में करते हैं ना, वो भी नॉर्मली आपका नहीं आ रहा, क्योंकि इतना ज़्यादा इशू कर रहा था, बहुत ज़्यादा। अच्छा। किसी का स्पेस बार काम नहीं कर रहा, किसी का बैक स्पेस काम नहीं कर रहा, किसी का इंटर नहीं काम कर रहा, बच्चे बता रहे थे नहीं, बहुत ज़्यादा इशू हो रहा है उसी चीज़ का।